दोस्तों बटेर निकाल लिया दोस्तों। अब वो देखो उस होल में कुछ चीज है। क्या हो गया यार, क्या हो गया शायद भाई, क्या हो गया यार? बटेरे नहीं है यार। ओए ये क्या कह रहे हो यार बटेरे पता नहीं कहाँ मुझे लगता डेजर्ट में चले गए यार। ओ यार ये सारी चीजें इधर फिर रही है, बटेर भी इधर ही होंगे। देखो यार अली भाई मैं देख रहा हूँ इधर है, मैं देखता हूँ दोस्तों। ये हमारे सारे जो चिक्स वगैरह है और डक्स इधर ही घूम रही है। तो जाली है ना इधर से, ये देखो काफी होल वगैरह निकले। पहले शायद भाई इधर से निकल गए यार। यार अली भाई इसके अंदर से उड़ गए यार। उमर भाई इसके अंदर से उड़ गए यार। मुझे लगता है डेजर्ट में चले गए। चलो यार वहाँ पे चलते हैं हम। और डेजर्ट में चलेंगे। मुझे लगता है ये केस शीट उठाओ, केस शीट उठाओ। ये वाला उठाओ, छोटा वाला। ठीक है यार अली भाई। हाँ ये ठीक है। ये उठा ले तो कुछ और भी होगा। कोई और चीज भी हो सकती है यार। और कुछ चीज हो सकती है। चलो मैं कर रहा हूँ। कोई भी चीज हो ना पकड़ लेंगे उसको यार। चलो यार। तो दोस्तों अभी हम जाने लगे डेजर्ट में। हमारे जो बटेर थे ना इधर से सेटअप से उड़े हैं और वो अपने पुराने डेजर्ट में चले गए हैं यार। अभी हम डेजर्ट में जाते हैं और अपने जो बटेर है उधर पकड़ के लेके आते हैं डेजर्ट में। चलो यार डेजर्ट में आ गए हैं यार। ये चेक करो। तो दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ हम सब खैरियत से होंगे, ठीक है ना। आज हम आ गए हैं दोस्तों डेजर्ट में, ठीक है ना। जो हमारे बटेर उड़े थे ना सेटअप से, आज इधर आ गए उनको पकड़ने के लिए आए हैं यार। हम पकड़ेंगे यार। यहाँ ऊपर जाता हूँ। मैं मेरी बात सुनो, आज हमने ये करना है, ठीक है ना। शायद भी आप भी इधर आओ, आपको एक बात बताओ। ये जो डेजर्ट है ना खौफनाक, ये चेक करो। काफी भाई कह रहे थे कि व्यू दिखाओ, ये चेक करो। बिग डेजर्ट है। हाँ दोस्तों इस साइड पे बहुत बड़ी डेजर्ट है, ठीक है ना। ये तो बहुत बड़ी डेजर्ट है यार। हाँ बहुत बड़ी है। हम तो ढूंढ के थक जाएगा तो यार। हाँ अब मेरी बात सुन, जैसे कुछ चीज नजर आए ना तूने छलांग मार के पकड़ लेना। ठीक है अली भाई। भागने नहीं देना। तो मैं सुरंगों में भी जाऊंगा, जहाँ भी हम बटेरे पकड़ के जाएंगे। हाँ शायद भी आपने काफी चीजें पकड़ लेनी है यार। चलो मैं तो कहता हूँ टाइम नहीं वेस्ट करते यार। चलो चलो दोस्तों अभी हम टाइम नहीं वेस्ट करें। हम जा रहे हैं ऊपर वाली साइड पे। जो हमारे बटेर मिनी जू से आ गए ना उनको आज पकड़ना है। और भी कोई चीज मिली तो वो भी पकड़ लेंगे आज इधर से यार। मैं तो कहता हूँ कोई मोर शोर मिल जाए यार, मजा आ जाएगा। मिल सकता अली भाई, मिल सकता। और मोर भी मिल सकता है यार। अली भाई आ जाओ, मिल जाएगा यार। चलो दोस्तों अभी जा रहे हैं ऊपर वाली साइड पे। काफी बिल शील है, ठीक है ना। हमें नजर आ रही है, ठीक है। देखते हैं कुछ चीज मिलती है। क्या हुआ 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 ओ क्या हुआ? क्या चीज अटैक कर रही है मुझे? दोस्तों इसको कोई चीज नजर आई है यार। अभी क्या चीज आई है? मुझे खींच रही थी यार। ये देखो, ये देखो क्या चीज थी यार? ये देखो यार, ये नाखून लगे उसके यार। बहुत खतरनाक है यार। मुझे इधर आओ दिखाओ यार। यार ये वाली जो बिल है ना, ये गिद्ध वाली बिल लग रही है मुझे। वाली है यार। गिद्ध तो नहीं आ गई यार। हो सकता है यार अली भाई। ये देखो नाखून लगे इसके। ये देखो। तो दोस्तों मुझे लगता है गिद्ध दोबारा आ गई है यार शायद भाई। हाँ यार इस पे अटैक कर दिया यार। बेचारे यार। अब क्या करें यार? अरे भाई उस साइड पे चलते हैं। इस साइड में मैं नहीं जा रहा यार। चलो यार चलो दोस्तों ये वाली बड़ी खतरनाक जगह, ठीक है। अभी हम उस साइड पे जा रहे हैं। चलो यार चलो ना। हमें कुछ चीज थी यार ना यार उमर भाई पे अटैक कर दिया दोस्तों। अभी इसमें देख यार कुछ चीज। मुझे तो अभी इसमें खाली लग रहा है यार। देख आराम से देख, कुछ चीज है अंदर यार। अभी दोस्तों इधर देख रहे हैं हमें कोई चीज। क्या हुआ क्या चीज है? क्या चीज है? दोस्तों इधर कुछ चीज है मुझे लग रहा है यार। इसको तो हटा यार। ये क्या चीज है यार? आराम से अंदर कुछ दोस्तों बटेर मिल गया हमें यार। शायद भाई बटेर यार मिल गया यार। वही तो ऊपर से ये देखो वो भाग रहे। हाथ रख। दोस्तों अभी हमें इधर से बटेर मिल गया। पता नहीं यार, अभी देखना पड़ेगा। दो भी हो सकते हैं हमारे। दो ही है नहीं। हाँ दो थे यार। ओ यार देखते हैं अब। तो दोस्तों हमारे दो बटेर थे, ठीक है, जो मिनी जू से उड़े थे। अभी इसमें देखते हैं कुछ चीज है। एक बटेर तो मुझे नजर आ गया, ठीक है। दूसरे का पता नहीं। ओ यार साइड पे करो। इसको मेरी बात सुन, एक मिनट। इसको ना मेरी बात सुन, ये हटा के ना दस्ती हाथ ऊपर रख लेना, ठीक है। उठाओ यार। शायद हाथ रखना उड़ ना जाए। ये काट रही है, कह रहा मुझे इधर से ना लेके जाओ। दोस्तों आराम से। काट लिया। दोस्तों ये रहा पकड़ो। मैं भी निकाल लूं। ये ओए कॉफी अंदर है। कॉफी है दोस्तों। हाथ मेरा देख कैसे चला गया। ओ दोस्तों ये पकड़ लिया दोस्तों बटेर पकड़ लिया उमर भाई हमने। तो मिल गया दूसरा। उड़ रहा आराम से यार। ओए दोस्तों ये पकड़ लिया यार। पकड़ लिया। इसको पकड़। उड़ ना जाए। पकड़। आराम पकड़ ले, बस पकड़ ले आराम से। वो पकड़ लिया। आराम से पकड़ इसको। किधर गया?
यार मिल गया यार, मिल गया। किधर है? इधर निकालो निकालो निकालो, वो देखो इधर से दिखा इधर अली भाई, मैं दिखाता हूँ, रुक जाओ यार। किधर है बैठे? वो देखो अली भाई, वो बैठा है अंदर, वो बैठा है अली भाई कैमरा पकड़ो, मैं पकड़ता हूँ यार, कैमरा पकड़ो, आप कैमरा पकड़ो। उठा इसको, निकाल यार, निकाल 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 इसको, निकाल यार आराम से यार, कुछ चीज टैग ना कर दे शायद भाई इसको यार, टैग ना कर दे यार। हाँ दोस्तों अभी निकाल उमर भाई, ठीक है ना? निकाल यार, निकाल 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 लिया दोस्तों, शुक्र है यार मिल गया हमें यार, भुगा दिया इसने तो बार बार यार। हाँ यार ले आओ इसको, ले आओ ले आओ, क्या फिर ना उठ जाए हाँ ले आओ, इधर दिखा दिखा दिखा। बात सुनो, अभी इधर आओ यार, उस साइड पे चलते हैं, वो वाली ऊपर वाली साइड पे, उधर देखते हैं कोई चीज है तो यार पकड़ते हैं यार। चलो चलो चलो, ऊपर वाली जगह पे आ गए यार, इधर उस दिन भी आप पे किसी ने अटैक कर दिया था यार। ओए शायद भाई आप क्या कहते हो यार? अली भाई उधर देखते हैं यार दोस्तों, वो एक होल खड़ा हुआ है, उधर से मुझे आवाजें आ रही हैं यार काफी। अली भाई देखते हैं यार। यार मुझे उमर भाई उधर से ना भला किस चीज की आवाजें आ रही हैं दोस्तों, मुझे उधर से ना उसकी आवाजें आ रही है, पिजन की और क्या मैं पैरेट की, ग्रीन पैरेट की यार। सही बताओ अली भाई। हाँ चलो यार, चलो चलो अभी दोस्तों, वो देखो उस होल में कुछ चीज है। ओए एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ओए क्या चीज है इसमें? दोस्तों उमर भाई आप भी आओ, आप भी जाओ ऊपर, ये देखो दोस्तों, दोस्तों इस होल में पकड़ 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 इसको, पकड़ पकड़ इसको, पकड़ पकड़, किधर गया पकड़ पकड़ इसको, इसको तो पहले पकड़ ले, उसको तो पहले पकड़ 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 ले ले, इधर ले आओ इधर ले आओ। ओए दोस्तों, होल से हमें ना एक कलरफुल चिक्स नीचे गिर गया, मुझे तो लगता है इधर बहुत सारे कलरफुल चिक्स हैं यार। बहुत बड़ी अली भाई, बहुत बड़ी आ गई दोस्तों, ये बहुत बड़ी एक कलरफुल चिक्स और बैठा हुआ यार, इसको पकड़ो पकड़ो पकड़ो। ये दोस्तों अभी मैंने दिखा, इसको निकालो निकालो, खींच खींच खींच, निकाल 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 और निकाल निकाल निकाल, ओए ओए निकाल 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 निकाल, ओए काट रहा है दोस्तों, काट रहा है, ओए ओए ओ ये देखो दोस्तों, कलरफुल चिक्स दो अभी और भी होंगे अली भाई। हाँ और भी होंगे दोस्तों, अभी हम देखते हैं अंदर, ठीक है ना? आपको करीब से दिखाता हूँ, ये देखो कितनी बढ़िया, आगे वो आगे भी बैठे हुए कलरफुल चिक्स। हाँ लेकिन यार बहुत बहुत आगे हैं यार, मैं देखता हूँ, रुक जाओ, निकालो अगर निकल सकते हैं तो यार। ये देखो नहीं यार, दूर है यार, मेरा हाथ है। दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ, वो देखो वो बैठे हुए हैं, वो बैठे हुए हैं, लेकिन बहुत दूर है यार। यार ये बहुत बढ़िया अली भाई, आगे तक मैं तो कहूँ किसी दिन इसके आएंगे ना, इधर से बहुत सारे कलरफुल चिक्स इस सुरंग से पकड़ लेंगे। हाँ अली भाई चलो यार, फिर चलो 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 चलो। तो दोस्तों इधर से ना डर से हमें एक बहुत सारे कलरफुल चिक्स और बुटेज थे सारे, जो हमें मिनी जू से उड़े थे, वो हमें मिल गया, ठीक है ना? आज तो मजा आ गया डर से, ठीक है ना? हाँ यार अली भाई। हाँ कल दोस्तों हम आएंगे, इस बिल जो है ना इधर से हम देखेंगे, बहुत सारे कलरफुल चिक्स पकड़ेंगे, ठीक है ना? तो दोस्तों ये थी आज की हमारी वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को दोस्तों लाइक कर देना, ठीक है? आप ऐसे वीडियो देखते रहते हो, सब्सक्राइब नहीं करते, या सब्सक्राइब कर दो। हमें दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।